अच्छा बच्चों, सबको अपने अपने नाम की स्पेलिंग याद है ना? वेरी गुड। आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है, ये सबको याद है ना? वेरी गुड। अब हम एक एक बच्चे से पूछेंगे कि उनका नाम किस लेटर से शुरू होता है और उसको उस लेटर पे जाके खड़े हो जाना है। समझ गए? चलिए फिर इधर से शुरू करते हैं। चलिए वर्तिका, आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है? वी से शुरू होता है। चलिए आप चली जाइए, वी पे जाके खड़ी हो जाइए। चलो आयुष, आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है? ए से शुरू होता है। वेरी गुड, आ जाइए ए पर आप। आशुतोष, आपका नाम किस लेटर से होता है? ए से। आप भी चले जाइए ए पर। आयुष के साथ ए पे खड़े हो जाइए। चलो श्रेयांश, श्रेयांश अभी अभी आए हैं नए नए। बेटा आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है, पता है? एस से शुरू होता है। वेरी गुड, चले जाइए एस पे आप। एस कहाँ है? एस वहाँ है। जाओ उधर से घूम के जाओ, इधर से ऐसे घूम के चले जाइए वहाँ पे। एस बता दो इनको कहाँ है। चलो कुंदन, आपका नाम किस लेटर से स्टार्ट होता है? के से। चलिए के पे जंप करिए आप। के यही है। चलो पलक, किस लेटर से शुरू होता है नाम? पे। पी। पी कहाँ है? चलो वहाँ पे खड़ी हो जाओ जाके पी पर। हाँ वेरी गुड। चलो इधर है वंदना। वंदना किस लेटर से नाम शुरू होता है? वी से। चलिए आप भी आ जाइए वी पर। वर्तिका के साथ वी पे आ जाओ। उसी में खड़े हो जाओ। हाँ चलो मानवी, आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है? एम। एम कहाँ है? वेरी गुड। चलो आंचल, किस लेटर से नाम शुरू होता है आपका? ए से। आप भी चले जाइए ए पर, आयुष और आशुतोष के साथ। चलिए रियांशी, आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है? आर से शुरू होता है। देखो आर कहाँ है, जाओ आर पे खड़ी हो जाओ। आयुष, आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है? ए से शुरू होता है। वेरी गुड, आप भी चले जाइए ए पर। ढकेलो नहीं बेटा, पीछे खड़े हो जाओ, पीछे खड़ी हो जाओ पीछे। ए वाले ज़्यादा हो गए ना। चलिए शिवांजलि, आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है? एस से। चलिए आप भी एस पे खड़े हो जाइए श्रेयांश के साथ। कोमल, आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है? के से। चली जाइए आपके कुंदन के साथ। शिवांगी, किस लेटर से नाम शुरू होता है? एस से। वेरी गुड, आ जाइए आप भी एस पर। रागिनी, आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है? आर से। चलो आर पे आ जाओ। खुशबू, आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है? के से। वेरी गुड, चलिए आप भी जाइए के पे खड़े हो जाइए। सब लोग अपने अपने लेटर पे खड़े हो गए ना। अच्छा अनीश बच्चे हैं अभी। अनीश, आपका नाम किस लेटर से शुरू होता है? ए से शुरू होता है आपका। चलिए आप भी ए वालों के साथ खड़े हो जाओ, यहीं पे खड़े हो जाओ ऐसे ही। चलिए अब आप लोग जिस लेटर पे खड़े हैं उस लेटर की आपको साउंड बतानी पड़ेगी, ठीक है? चलिए इधर है ए। चलिए बेटा ए की साउंड बताइए। ए की साउंड ए। वेरी गुड। चलो इधर है आर। आर की साउंड क्या होती है? रा। आर की साउंड रा। वेरी गुड। इधर है एस। एस की साउंड क्या होती है? सा। एस की साउंड सा। ये है पी। पी की साउंड क्या होती है? पा। वेरी गुड। के की साउंड क्या होती है? का। वेरी गुड। चलिए भाई वी की साउंड बताइए। वाह। वेरी गुड। एम की साउंड बताइए। माँ। वेरी गुड। अब चलो सब लोग क्लैप करो अपने लिए।